जंगल में एक धूप भरी दोपहर थी। चारों ओर हरियाली और शांति थी। गधा भाई मस्ती में टहलते हुए चला आ रहा था। पेड़ के पीछे छिपा शेर खान बगुले से बोला, आज मैं इस मूर्ख गधे को बेवकूफ बना दूंगा। बगुला हंसते हुए बोला, वाह, मजा आएगा। गधा भाई ने इधर उधर देखा और बोला, कौन है वहां? बगुला पंख फड़फड़ाकर बोला, अरे कुछ नहीं, बस हवा है। तभी शेर खान सामने आया और बोला, गधा भाई, तुम तो बहुत शान वाले लगते हो। क्या तुम्हें पता है तुम जंगल के राजा हो? गधा भाई गर्व से बोला, सच में मैं राजा हूँ। गधा भाई अब राजा की तरह चलने लगा। छाती तानकर सिर ऊंचा करके शेर खान और बगुला झाड़ियों के पीछे हंसी रोकने की कोशिश करते रहे। गधा भाई ने तालाब में अपना चेहरा देखा और बोला, वाह, राजा तो मैं ही लगता हूँ। शेर खान धीरे से मुस्कुराया, अभी असली खेल शुरू होगा। बगुला बोला, चलो शेर खान, अब दूसरी चाल चलते हैं। सोहनी चिड़िया पास ही बैठी सब सुन रही थी। गधा भाई जोर से बोला, अब से मैं जंगल का राजा हूँ। सारे जानवर हंसी नहीं रोक पाए। शेर खान ने बगुले से कहा, देखो कितना मूर्ख है ये, खुद को राजा मान बैठा है। दोनों जोर से हंस पड़े। सोहनी चिड़िया उड़कर आई और बोली, गधा भाई, तुम्हारी दोस्त तुम्हारा मजाक उड़ा रहे हैं। गधा भाई बोला, नहीं नहीं, वो तो मेरे मंत्री हैं। बगुला और शेर खान पेट पकड़कर हंसे। सोहनी चिड़िया सिर हिलाते हुए बोली, बेचारा, सच नहीं समझ पा रहा। गधा भाई राजा बनने की एक्टिंग करता चला जा रहा था। शेर खान और बगुला पीछे से ठहाके लगाते हुए उसका पीछा कर रहे थे। गधा भाई अचानक चट्टान पर फिसल गया। धड़ाम! बगुला बोला, अरे हमारे राजा गिर गए। सारे हंस पड़े। गधा भाई सिर खुजलाते हुए बोला, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। शेर खान फुसफुसाया, अब अगली चाल। शेर खान बोला, हे राजा जी, अब चलिए अपनी सेना को आदेश दीजिए। गधा भाई बोला, हाँ हाँ, मैं सबको बुलाता हूँ। सोहनी चिड़िया उड़कर बोली, गधा भाई, इनसे सावधान रहो। पर गधा भाई बोला, राजा कभी डरता नहीं। गधा भाई आगे बढ़ा, लेकिन अचानक रुक गया। उसे लगा कुछ गड़बड़ है। शेर खान और बगुला हैरान थे कि अब ये क्या सोच रहा है। सोहनी चिड़िया पास आई और बोली, गधा भाई, ये तुम्हारी दोस्त नहीं, तुम्हारा मजाक बना रहे हैं। गधा भाई हैरानी से बोला, क्या सच? गधा भाई की आंखें खुल गईं। वो बोला, मुझे माफ करो, मैं सच में मूर्ख था। सोहनी मुस्कुराई, अब तुम समझदार बन गए हो। सोहनी बोली, गलत दोस्तों से हमेशा दूर रहना और सच्चे दोस्त पहचानना सीखो। गधा भाई मुस्कुराया, धन्यवाद सोहनी, आज तुमने मेरी आंखें खोल दी। पीछे शेर खान और बगुला शर्म से सिर झुका लेते हैं। धीरे धीरे सब हंसने लगते हैं और जंगल फिर से खुशियों से गूंज उठता है। कहानी की सीख, झूठे दिखावे से बड़ी कोई मूर्खता नहीं और सच्चे दोस्त ही असली पहचान है। गधा भाई सोच में डूबा हुआ है। सोहनी चिड़िया उसकी ओर मुड़कर कहती है, अब तुम समझदारी से काम लो। गधा भाई ध्यान से सुनता है। शेर खान और बगुला दूर पेड़ के पीछे से देखते हैं। गधा भाई सोचता है, क्या मैं सच में मूर्ख था? शेर खान और बगुला चुपचाप पीछे खड़े हैं। सोहनी चिड़िया उसे रास्ता दिखा रही है। जंगल में हल्की हवा चल रही है। गधा भाई आगे बढ़कर छोटे जानवरों की मदद करता है। सोहनी चिड़िया ऊपर उड़कर उसे दिशा दिखा रही है। शेर खान और बगुला दूर झाड़ियों में छिपे हैं। गधा भाई छोटे जानवरों को बचाता है। सोहनी चिड़िया उसके साथ उड़ रही है। शेर खान डर के मारे जंगल छोड़कर जा रहा है। बगुला भी पीछे पीछे भाग रहा है। गधा भाई अब सभी जंगल के जानवरों के साथ खुश होकर नाच रहा है। सोहनी चिड़िया मधुर गीत गा रही है। शेर खान और बगुला दूर दूर चले गए हैं। जंगल में शांति और खुशी का माहौल है। सुहानी दोपहर थी। गधा भाई जंगल के बीच एक पेड़ के नीचे बैठा सोच रहा था, अब मैं किसी की बातों में नहीं आऊंगा। ऊपर से सोनी चिड़िया हंसते हुए बोली, अरे मूर्ख महाराज, सोचने की आदत डाल ली क्या? गधा भाई मुस्कुराया, अब मैं समझदार बन गया हूं चिड़िया रानी। चिड़िया बोली, बस समझदार ही नहीं, अब तो दार्शनिक लग रहे हो। दोनों की हंसी जंगल में गूंज उठी। उधर झाड़ियों के पीछे से शेर खान झांक रहा था। अरे ये गधा तो अब सच में दिमाग वाला बन गया है। बगुला बोला, शेर भाई, अब इसे बेवकूफ बनाना मुश्किल है। गधा भाई ने पेड़ से फल तोड़कर चिड़िया को दिया। सोहनी बोली, वाह, अब तो राजा जी में तहजीब भी आ गई।
पास के तोते ठहाके लगाने लगे। शेर खान बोला, चलो बगुले, कोई और मूर्ख ढूंढते हैं। बगुला हंसते हुए बोला, अब तो मूर्ख भी समझदार हो गए हैं। दोनों जंगल के अंदर चले गए। तालाब के पास गधा भाई नहाते हुए गाने लगा, मैं हूं समझदार गधा रे। सोनी ऊपर से बोली, बस आवाज थोड़ी सुधार लो। गधा और जोर से गाने लगा। सारे जानवर कान बंद करने लगे। बगुला हंसते हुए बोला, अब मोर के नहीं गायक बन गया है। सोनी चिड़िया बोली, गाना मत गाओ, बारिश आ जाएगी। गधा भाई भोलेपन से पूछ बैठा, सच में? चिड़िया ठहाका लगाकर बोली, नहीं बेवकूफ, मजाक कर रही हूं। दोनों हंसी से लोटपोट हो गए। दूर से शेर खान बोला, अब तो ये दोनों कॉमेडी जोड़ी बन गए हैं। बगुला बोला, जंगल की सबसे फेमस जोड़ी। पेड़ के नीचे गधा भाई आराम कर रहा था। सोनी उसके कान में गाना गाती है। गधा मुस्कुराता है और सारे जानवर नाचने लगते हैं। शेर खान चुपकर देखने आता है, लेकिन फिसलकर तालाब में गिर जाता है। बगुला चिल्लाता है, अरे शेर खान, तैरना नहीं आता क्या? पूरा जंगल हंसी से गूंज उठता है। गधा भाई बोला, अब शेर खान भी नहा लिया। सोली बोली, वाह, अब तो सब साफ सुथरे लग रहे हैं। शेर खान शर्मिंदा होकर तालाब से निकलता है। गधा भाई कहता है, अब लो, तुम भी चमक रहे हो। सब जानवर ठहाके लगाते हैं। अब जंगल में हंसी ही हंसी थी। सोनी बोली, देखो, जब सब मिल जाएं तो कोई मूर्ख नहीं रहता। गधा भाई बोला, मैंने सीखा कि समझदारी सबसे बड़ी ताकत है। शेर खान बोला, और मजाक की भी एक सीमा होनी चाहिए। बगुला बोला, चलो अब मछलियां पकड़ते हैं, लेकिन गधा भाई नहीं। सब जोर से हंस पड़े। सोनी चिड़िया उड़ते हुए बोली, दोस्ती वही जो मुस्कान दे, धोखा नहीं। गधा मुस्कुराया, सही कहा छोटे पर समझदार दोस्त। सूरज ढलने लगा। सब जानवर लौटने लगे। गधा भाई बोला, आज का दिन मजेदार था। सोनी बोली, और शिक्षाप्रद भी। पेड़ों से सुनहरी रोशनी छन रही थी। सब हंसते गाते चल रहे थे। पंछियों की आवाजें गूंज रही थीं। गधा भाई रुका और बोला, अब मैं मूर्ख नहीं, हीरो गधा हूं। सोनी हंसकर बोली, हाँ, जंगल का हीरो। शेर खान बोला, गधे ने हमें सिखा दिया कि समझदारी सबसे बड़ी ताकत है। बगुला गाने लगा, मूर्ख गधे की जय हो। गधा बोला, अब मैं मूर्ख नहीं, कलाकार हूं। सब हंसी से लोटपोट हो गए। सोहनी तालियां बजाकर बोली, चलो अब जश्न मनाएं। ड्रम और संगीत बजने लगे। सब जानवर नाचने लगे। गधा भाई और सोहनी पेड़ के नीचे बैठकर बातें कर रहे थे। शेर खान और बगुला पीछे से गा रहे थे। पूरा जंगल खुश नजर आ रहा था। सूरज ढल चुका था। सोहनी बोली, मूर्ख वही जो सीखने से डरता है। गधा भाई मुस्कुराकर बोला, अब मैं नहीं डरता। सबकी हंसी जंगल में गूंज उठी। जंगल में अब कोई मूर्ख नहीं था। सबने मिलकर समझदारी और दोस्ती की असली ताकत समझ ली। गधा भाई अब जंगल के हीरो के नाम से मशहूर हो गया।